हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे छोटे से ब्लॉग में। हम आपको बता दें, जो डॉग है गाड़ी के नीचे 3 दिन से डरा हुआ, घबराया हुआ, भूखा प्यासा इस गाड़ी के नीचे बैठा था। हम 3 दिन से इसको नोटिस कर रहे थे। ये खाना वाना बिल्कुल भी नहीं खा रहा था। ये बाकी के सारे स्ट्रीट डॉग खाना खाते थे, बट ये गाड़ी के नीचे से नहीं आता था क्योंकि ये डरा हुआ था। किसी ने इसको डंडा मार दिया, किसी के घर पे गया हुआ खाना वाना लेने के लिए, तो उसने खाना नहीं दिया, इसको डंडा मार दिया। मेरे पास इस अंकल का फ़ोन आया। ये हमारे बहुत मशहूर अंकल है, फोटोग्राफर हैं गन्नौर के। इन्होंने कॉल किया ऐसे ऐसे करके, डॉगी खाना नहीं खा रहा, एक बार प्लीज़ आप आ जाओ। तो मैं गया, मैंने देखा तबीयत ख़राब थी, बुखार था, हमने इसको इंजेक्शन दिया।